हेलो भाई लोग, मैं हूँ प्रियम और आप सब लोग देख रहे हैं सुपर गेमिंग। और आज हम खेलने वाले हैं ड्राफ्ट पर। तो देखते हैं क्या आज हम इसमें ओपी वाला भैया ले सकते हैं। First blood. मॉडल ढूंढ रहे थे। हाँ तो सुना है तुम लोग शाहरुख खान से मिलने गए थे। हाँ तो और सुना है तुम लोग मार खा कर आए हो। सोसाइटी में हम दोनों हेड होने के बाद बार मॉडल ढूंढ रहे हो। तब तो तुम्हें मार्क्स पढ़नी ही चाहिए थी। अरे तो First blood. कोई छोटे हैं कोई मोटे हैं, मेरे से बड़े भाई हैं। तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे पे हाथ उठाने की? अरे ये लोग नालायक है, बेवकूफ हो गए तो क्या हुआ? मेरे बच्चे हैं। उल्लू के बच्चे तो क्या हुआ? मेरे बच्चे हैं। नहीं कोई बाहर वाले तुम लोगों की बेइज्जती करे, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। मार खा लेते। अरे नहीं, ये लोग मारने वाले कौन रहते हैं? अरे इन लोगों को तो बहुत लात मारेंगे, चौक पे से। अरे एक मॉडल ढूंढने की तो औकात नहीं इन लोगों की। जी हमें चैलेंज मत कीजिए। आज सूरज ढलने से पहले हम बॉस के साथ मॉडल खड़ा कर देंगे। कसम है। इन दोनों की। बाहर जाओ और इस एड के लिए सेलिब्रिटी मॉडल्स ढूंढो। शाहरुख First blood. आज सूरज ढलने से पहले बॉस के सामने कौन भैया के रिवाइव दे। अंदर जाना है ताजमहल बाइक देखने। कवर में कोई ताजमहल नहीं, अंदर शूटिंग चल रही है। एग्जैक्टली शूटिंग ही देखने जा रहा हूँ। भाई अंदर आ भाई। भैया के रिवाइव दे। Double kill. एक्चुअली मैं वर्ल्ड फेमस मैगजीन का इंटरनेशनल myself Sunny from Delhi. Excuse me. वो पीछे से जा रहा हूँ, दामाद है क्या तुम्हारा? हाँ समझ गया। अरे ऐसे उसका क्यों पकड़ना पड़ता है देखो। इनको बताता हूँ मॉडलिंग की। भाई नहीं करना। अरे यार वो पूछने वाला कहाँ रह गया? भाई साहब मैं हूँ। आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। एक मिनट रुक। मिल गया बस भेज रहा हूँ। मिल गया। हेलो सर। First blood. अच्छा सर मैं आपका बहुत बड़ा था। सर मेरी ना एक छोटी सी मैगजीन है जिसमें मैं काम करता हूँ। आप ना फुल वर्ल्ड फेमस हो गए रातों रात। हाँ वो अभी ज्वाइन किया ना तो नाम भूल गया।
सर मैं थोड़ा डांस करूं सर यहाँ थोड़ा सा मतलब मैं करते क्या है सर आया मैक्सिम के लिए था लेकिन नाम भूल गया मैं आपको कार्तिक से बात करूं अच्छा बहुत ओके सर योटी इसको ले जा बाहर डांस करवाना Double kill. फोटो खिंचाने ना जरा हाँ फोटो तो खिंचा लेंगे लेकिन और इसी के साथ हमारा अभी क्लिप मैक्सिम नंबर क्या 1 खत्म। भाई हो गया है क्लिप नंबर 2 और आज वो मैच तो वही आ गया। वैसे देखते हैं इस मैच में क्या हम एक और वैल्यू ले सकते हैं। वैसे एक क्लिप है, हो सकता है वो आया भी नहीं सॉरी जबान पे चल रही है मेरी। Triple kill. First blood. Double kill. Triple kill. First blood.
kill. Double kill. First blood. Double kill. Triple kill. और इसी के साथ हमारा वीडियो भी इधर ख़त्म होता है। तो मिलते हैं और एक वीडियो के अंदर। तो सबके लिए बाय बाय।